कितनी बेइज्जती सहनी चाहिए तुम्हें जीवन में। अगर कोई व्यक्ति आपको इस तरह से इग्नोर कर रहा है, आपसे बात नहीं करना चाहता, तो मत करो उससे बात। आप भी उसे इग्नोर कर दो, बंद कर दो उससे बात करना। क्यों मैसेज करते हो उसको? जी नहीं पाऊंगा सर उसके बिना, जीवन नहीं चलेगा मेरा उसके बिना। सर अगर मैंने उसे इग्नोर किया तो फिर तो वो एकदम मुझे इग्नोर कर देगा। अच्छा ही है। अगर कोई आपके मैसेज का रिप्लाई नहीं करता, आपको समय नहीं देता, आपको इग्नोर करता है, आपसे ढंग से बात नहीं करता, अपनी ज़रूरत पड़ने पे आपका इस्तेमाल करता है, तो क्यों इस्तेमाल हो रहे हो?